अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से हैं। हमारा आज का मौजू है एप्पल साइडर विनेगर, जिसे उर्फ़े आम में सेब का सिरका भी कहते हैं। बर्ड्स की सेहत के लिए ये एक नेचुरल रेमेडी है। सेब का सिरका बेसिकली मेडिसिन की रिप्लेसमेंट तो नहीं हो सकती, लेकिन हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि ये अपने अंदर बहुत से फ़ायदे रखता है, जो बर्ड्स के लिए अगर रेगुलर यूज़ किया जाए तो बेहतर है। सेब का सिरका बेसिकली होता क्या है, ये नेचुरली अकरिंग एसिटिक एसिड है। 5% कंसनट्रेशन एसिटिक एसिड की अपने अंदर रखता है। इसकी तैयारी का अमल कुछ ऐसे होता है कि पहले सेब को क्रश किया जाता है। क्रश करने के बाद जब उसका जूस या पेस्ट तैयार हो जाता है, तो उसमें मौजूद यीस्ट और बैक्टीरिया पहले उसे अल्कोहल में कन्वर्ट करते हैं, फिर अल्कोहल से विनेगर में कन्वर्ट करते हैं। ये अपने अंदर तुर्श जायका रखता है। जो सेब का सिरका है, इसकी दो इकसाम हैं जो मार्केट में मिलती हैं। एक नेचुरल होता है और एक जो है वो फ़िल्टर्ड और पास्चराइज्ड होता है। जो नेचुरल अनपास्चराइज्ड अनफ़िल्टर्ड सिरका होता है, वो येलो से ऑरेंज कलर का होता है और अपने अंदर मदर कैरी करता है। मदर क्या होती है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। बेसिकली जो हम बर्ड्स के लिए सेब का सिरका यूज़ करते हैं, वो हमेशा नेचुरल अनफ़िल्टर्ड अनपास्चराइज्ड होता है। मतलब उस पे किसी भी तरह का फ़िल्ट्रेशन का प्रोसेस ना हुआ हो और कोई भी हीट ट्रीटमेंट ना किया गया हो, वो यूज़ किया जाता है। मदर बेसिकली क्या है, मदर जो है सिरके की सूरत में उसके अंदर मौजूद बेनिफिशियल यीस्ट और बैक्टीरिया होते हैं, जिसकी वजह से इसमें क्लाउडी या धुंधली अपीयरेंस आती है और ये बर्ड के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल एस्पेक्ट रखते हैं। अब अगर सेब के सिरके के फ़वाइद की बात करें, ये अपने अंदर मौजूद एंजाइम्स की वजह से डाइजेशन के प्रोसेस को बेहतर करता है। क्योंकि ये एक एसिड है, तो एसिड होने की वजह से ये पीएच के लेवल को डाउन करता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि ये क्रॉप के अंदर मौजूद जो यीस्ट है, उसके लेवल को कंट्रोल कर लेता है। अमूमन इम्यूनिटी के कॉम्प्रोमाइज़ होने की वजह से या इम्यूनिटी के कम होने की वजह से या स्ट्रेस लेवल की वजह से होता ये है कि बर्ड के जो यीस्ट के लेवल हैं, जो क्रॉप में मौजूद यीस्ट होती है, वो बिगड़ जाते हैं। उनके बिगड़ने की वजह से यीस्ट जो है थोड़ा सा ज़्यादा ग्रो कर लेता है। उस ज़्यादा ग्रो होने की वजह से वो जो है बर्ड में सोर क्रॉप कर रहा होता है, स्लो क्रॉप कर रहा होता है, बर्ड के डाइजेस्टिव सिस्टम को ख़राब कर देता है। तो फिर हम क्या करते हैं, सेब के सिरके का इस्तेमाल करते हैं पानी में मिला के, तो वो यीस्ट के लेवल को कम कर देता है और जब कम करता है तो ये बर्ड की उस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अच्छा, बर्ड की फ़ेदर कंडीशनिंग करता है, आंतों की क्लिनजिंग करता है। जब आंतें क्लींस हो जाती हैं तो न्यूट्रिएंट्स अच्छे से एब्जॉर्ब होंगे। जब अच्छे से एब्जॉर्ब होंगे तो ऑटोमेटिकली वो बर्ड की फ़ेदर कंडीशन और हेल्थ को बेहतर करेंगे। ये माइल्ड एंटी बैक्टीरियल है, एंटी फंगल है, एंटी वायरल है। अगर आप स्प्राउट्स के ऊपर स्प्रे कर देते हैं इससे, तो इसका फ़ायदा ये होता है कि उसके ऊपर फंगस या मोल्ड ग्रो नहीं होती। ये फैटी लिवर को हील करने में हेल्प करता है, लेकिन इसके साथ साथ आपको लो फैट डाइट रखनी होगी और एक्सरसाइज बर्ड को प्रोवाइड करनी होगी। ये अपने अंदर हेल्दी यीस्ट और बैक्टीरिया रखने की वजह से प्रोबायोटिक इफ़ेक्ट रखता है। मैंने ये देखा है कि ये मेल्स के अंदर जो ब्रीडिंग का मूड है उसे एनहांस करता है और फीमेल्स को लेइंग की तरफ लाने में हेल्प आउट करता है। डिसएडवांटेजेस पे बात करते हैं कि अगर इसका ज़्यादा इस्तेमाल किया जाएगा, ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल, तो वो क्रॉप के अंदर अल्सर बनाएगा, ज़ख़म बनाएगा, जो कि नुकसानदेह है। हमेशा जो है इसकी एक मुनासिब मिक़दार इस्तेमाल करनी चाहिए। कुछ हॉबिस्ट के मुताबिक अगर हम एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं तो वो थिन शेल्ड एग प्रोड्यूस कराता है, तो ये भी सही नहीं है। अब इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए? देखें, जब आप इसका इस्तेमाल पीने वाले पानी में करेंगे तो आपने हमेशा 1 ml 100 ml पानी में मिक्स करना है। 1 ml एप्पल साइडर विनेगर या सेब का सिरका आपने 100 ml पानी में मिलाना है, या 10 ml सेब का सिरका 1 लीटर पानी में मिलाना है और 3 से 5 दिन इसे लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर हफ्ते में 1 दफ़ा, तो ये अपने इफ़ेक्ट्स प्रोड्यूस करता रहेगा। अच्छा, इसकी डोज़ डबल भी कर सकते हैं, लेकिन एहतियात ज़रूरी है, इसलिए थोड़ा बेहतर है कि आप लोअर क्वांटिटीज़ पे ही लें।
अगर आपने स्प्रे करना हो तो 1 पार्ट एप्पल साइडर विनेगर और 6 पार्ट्स पानी के मिला के अगर बर्ड के ऊपर स्प्रे किया जाता है तो ये स्किन के ऊपर कंडीशनिंग इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करता है। और साथ साथ ये कि अगर वहाँ पे यीस्ट या फंगस की ग्रोथ होती है स्किन के ऊपर, तो उससे कंट्रोल करने में हेल्प आउट करता है। पाकिस्तान में सेब का सिरका 3 ब्रांड्स जो हैं वो ज़्यादा मशहूर हैं। एक तो दित्तू का है, पेशावर की कंपनी है, वो बनाती है। अमेरिकन गार्डन है और तीसरी ब्रैग्स है। ये ब्रैग्स और अमेरिकन गार्डन आपको अमूमन मार्ट्स वगैरह से मिल जाते हैं, मेडिकल स्टोर से मिल जाता है। दित्तू जो है वो नॉर्मली पंसारियों की शॉप्स पे और अच्छे मार्ट्स पे अवेलेबल होता है। ये एक नेचुरल रेमेडी है, अपने अंदर बहुत से फ़ायदे रखती है। इसे एहतियात से यूज़ करें, बर्ड्स की हेल्थ और ब्रीडिंग दोनों में फ़ायदेमंद है। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपना ख़्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर। हो सके तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि मैं आने वाली और टॉपिक्स आपसे बात कर सकूँ। जज़ाकल्लाह खैर।